ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ଆଜିର କ୍ଲାସରେ ତୁମେ କିଛି ନୂଆ ଶିଖିବ, କିନ୍ତୁ ତା ପୂର୍ବରୁ ଆସ, ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ ତୁମେ କ'ଣ ସବୁ ଶିଖିଥିଲ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିନେବା। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ କାଉଣ୍ଟ ଇଫ୍ ଏବଂ କାଉଣ୍ଟ ଇଫ୍ସ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରିଥାଉ? ଯଦି ତୁମେ ଦିଆଯାଇଥିବା ଡାଟାରୁ ଗୋଟିଏ କଣ୍ଡିସନ ଅନୁସାରେ ଗୋଟିଏ ର କିମ୍ବା କଲମରୁ କାଉଣ୍ଟ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ, ତେବେ ତୁମେ କାଉଣ୍ଟ ଇଫ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ସେହିପରି ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ଦିଆଯାଇଥିବା ଡାଟାରୁ ଦୁଇଟି କିମ୍ବା ଦୁଇଟିରୁ ଅଧିକ କଣ୍ଡିସନ ଅନୁସାରେ କୌଣସି ର କିମ୍ବା କଲମର କାଉଣ୍ଟ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ, ସେତେବେଳେ ତୁମେ କାଉଣ୍ଟ ଇଫ୍ସ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ, ସମ୍ ଇଫ୍ ଏବଂ ସମ୍ ଇଫ୍ସ ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ କ'ଣ ଅଟେ? ସମ୍ ଇଫ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ଡାଟାରୁ ଯେକୌଣସି ନାମ ପାଇଁ ଗୋଟିଏ କଣ୍ଡିସନ ଦ୍ୱାରା ତାହାର ସମ୍ କିମ୍ବା ଟୋଟାଲ ବାହାର କରିପାରିବ। ସେହିପରି ସମ୍ ଇଫ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ କୌଣସି ଡାଟା ମଧ୍ୟରୁ ଦୁଇଟି କିମ୍ବା ଦୁଇଟିରୁ ଅଧିକ କଣ୍ଡିସନ ଦ୍ୱାରା ତାହାର ସମ୍ କିମ୍ବା ଟୋଟାଲ ବାହାର କରିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ଏରେଞ୍ଜ ଅପ୍ସନର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରିଥାଉ? ଏରେଞ୍ଜ ଅପ୍ସନର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ଅବଜେକ୍ଟକୁ ଅଲଗା ଅଲଗା ଅର୍ଡ଼ରରେ ଏରେଞ୍ଜ କରିପାରିବ, ଯେମିତିକି ତୁମେ ତୁମର ଅବଜେକ୍ଟକୁ ସେଲ୍ର ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ରଖିପାରିବ କିମ୍ବା ସେଲ୍ ଉପରେ ମଧ୍ୟ ରଖିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ଏଭରେଜ୍ ଇଫ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରିଥାଉ ଏବଂ ଏହି ଫର୍ମୁଲା ପାଇଁ ସିନ୍ଟେକ୍ସ କ'ଣ ଅଟେ? ତୁମେ ଏଭରେଜ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ଡାଟାରୁ ଗୋଟିଏ ଡାଟା ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ଅନୁସାରେ ଏଭରେଜ୍ ବାହାର କରିପାରିବ। ଏଭରେଜ୍ ଇଫ୍ ଫର୍ମୁଲା ପାଇଁ ସିନ୍ଟେକ୍ସ ହେଉଛି ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏଭରେଜ୍ ଇଫ୍ ବ୍ରେକେଟ୍ ଆରମ୍ଭ ରେଞ୍ଜ ସେମିକଲନ୍ କ୍ରାଇଟେରିଆ ସେମିକଲନ୍ ଏଭରେଜ୍ ରେଞ୍ଜ ବ୍ରେକେଟ୍ କ୍ଲୋଜ୍। କ'ଣ ତୁମେ ଜାଣିଛ, କମେଣ୍ଟସ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ କ'ଣ କରିପାରିବ? କମେଣ୍ଟସ୍ ଅପ୍ସନର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡ୍ସିଟ୍ର କୌଣସି ସେଲ୍ ପାଇଁ କିଛି କମେଣ୍ଟସ୍ ଦେଇପାରିବ ଏବଂ ଏହି କମେଣ୍ଟସ୍ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡ୍ସିଟ୍ର ମାର୍ଜିନ୍ରେ ଦେଖାଯିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡ୍ସିଟ୍ର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କର। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଜାଣିବା କି ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ଆମେ କ'ଣ ସବୁ ଶିଖିବା। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ଟୁଲ୍ସ ମେନୁର ରହିଯାଇଥିବା କିଛି ଅପ୍ସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ, ଯେମିତିକି ସ୍ପେଲିଂ, ଡିଟେକ୍ଟିଭ୍, ଗୋଲ୍ ସିକ୍, ସଲଭର୍, ସିନାରିଓ, ସେୟାର୍ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ, ମର୍ଜ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ, ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଏବଂ ସେଲ୍ କଣ୍ଟେଣ୍ଟସ୍। ଏବଂ ତାପରେ ତୁମେ କିଛି ଫର୍ମୁଲା ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଶିଖିବ, ଯେମିତିକି ଟେକ୍ସଟ ଲେଫ୍ଟ ରାଇଟ୍ ମିଡ୍ ଫାଇଣ୍ଡ ସର୍ଚ୍ଚ ସବଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ ଲେଙ୍କ୍ଥ ଏବଂ ଟ୍ରିମ୍। ତୁମକୁ ଆଗରେ ଦିଆଯାଇଥିବା ଭଳି ଡାଟାକୁ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡ୍ସିଟ୍ରେ ଟାଇପ୍ କର। ବର୍ତ୍ତମାନ ଦ୍ୱିତୀୟ ସିଟ୍କୁ ଯାଅ ଏବଂ ଯେକୌଣସି ସେଲ୍ରେ କିଛି ଶବ୍ଦକୁ ଭୁଲ ଟାଇପ୍ କର। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ, ତୁମେ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡ୍ସିଟ୍ ଫାଇଲ୍ରେ
ଭୁଲ ଟାଇପ୍ କରିଥିବା ଶବ୍ଦକୁ କେମିତି ଠିକ୍ କରିବ? ଏହା କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ସ୍ପେଲିଂ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖିବା ଏବଂ ତୁମେ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ରେ ଭୁଲ ଟାଇପ୍ କରିଥିବା ଶବ୍ଦକୁ ଆମେ କେମିତି ଠିକ୍ କରିବା ତାହା ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ସ୍ପେଲିଂ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ତୁମର ସିଟ୍ରେ କିଛି ଶବ୍ଦ ଟାଇପ୍ କର ଯାହାକି ଭୁଲ ଟାଇପ୍ କରିବ ଏହାର ବନାନକୁ, ଯେଉଁଭଳି ଏବେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ଏଇଠାରେ ତୁମେ ଗୋଟିଏ ଶବ୍ଦ ଟାଇପ୍ କର ଯେଉଁଭଳି ଏଠାରେ ଟାଇପ୍ କରାଯାଇଛି କମ୍ପ୍ୟୁଟର, ଏବଂ ଧ୍ୟାନ ରଖିବ ଏହାର ବନାନ ଭୁଲ ଟାଇପ୍ କରିବ। ଏବେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଏହାର ତଳେ ଗୋଟେ ଲାଲ ରଙ୍ଗର ବଙ୍କା ଗାର ଆସିଯାଇଛି। ଏବେ ଏହାକୁ ସଠିକ୍ କରିବା ପାଇଁ ଟୁଲ୍ସ ଅପ୍ସନ୍କୁ ଯାଇ ଗୋଟେ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର, ତାପରେ ସ୍ପେଲିଂ ଅପ୍ସନ୍କୁ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏବେ ଏଠାରେ ଦେଖିପାରିବ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶବ୍ଦଟି ଲାଲ ରଙ୍ଗରେ ହାଇଲାଇଟ୍ ହୋଇଛି ଏବଂ ତା ପାଇଁ ଏଠାରେ କିଛି ସଜେସନ୍ ଆସିଛି। ଏବେ ଏଠାରୁ ସଠିକ୍ ଶବ୍ଦଟିକୁ ବାଛ ଏବଂ ଚେଞ୍ଜ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର, ତାପରେ ଓକେ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏବେ ଏହାକୁ କ୍ଲୋଜ୍ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ତୁମର ଶବ୍ଦଟି ସଠିକ୍ ହୋଇଯାଇଛି। ଏହିପରି ଭାବରେ ତୁମେ ସ୍ପେଲିଂ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଅପ୍ସନ୍ ଡିଟେକ୍ଟିଭ୍ର ଅଟେ। ଯଦି ତୁମେ ଗୋଟିଏ ଫର୍ମୁଲା କୌଣସି ସେଲ୍ରେ ଆପ୍ଲାଏ କରିଛ, ତେବେ ଡିଟେକ୍ଟିଭ୍ ଫର୍ମୁଲା ତୁମକୁ ଗୋଟିଏ ଲାଇନ୍ ଦ୍ୱାରା ତାହାକୁ ଦେଖାଇଦେବ ଯେଉଁଠାରେ ତୁମେ ଫର୍ମୁଲାକୁ ବ୍ୟବହାର କରିଛ। ଡିଟେକ୍ଟିଭ୍ ଅପ୍ସନ୍ ମଧ୍ୟରେ ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ଅପ୍ସନ୍ ରହିଥାଏ ଯାହାକୁ ତୁମେ ଅଲଗା ଅଲଗା କାମ ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ, ଯେମିତିକି ଟ୍ରେସ୍ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟସ୍, ରିମୁଭ୍ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟସ୍, ଟ୍ରେସ୍ ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟସ୍, ଅଟୋ ରିଫ୍ରେସ୍ ଇତ୍ୟାଦି। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖିବା ଏବଂ ଏହିସବୁ ଅପ୍ସନ୍ ଗୁଡ଼ିକର ବ୍ୟବହାର କେମିତି କରାଯାଏ ତାହା ଶିଖିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଡିଟେକ୍ଟିଭ୍ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବା। ଏଥିପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ଏଠାରେ କିଛି ଡାଟାକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଯେଉଁଥିରେ ତୁମେ କିଛି ଫର୍ମୁଲାକୁ ଆପ୍ଲାଏ କରିଛ। ତାପରେ ତୁମର କର୍ସର୍କୁ ଟୁଲ୍ସ ମେନୁକୁ ନେଇ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏବେ ଡିଟେକ୍ଟିଭ୍ ଅପ୍ସନ୍କୁ ଯାଅ। ତୁମେ ଏଠାରେ ଦେଖିପାରିବ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଅପ୍ସନ୍ ରହିଛି। ଏଠାରେ ଟ୍ରେସ୍ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟସ୍କୁ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏବେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଯେଉଁଠାରୁ ଯେତେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଫର୍ମୁଲା ଆପ୍ଲାଏ ହୋଇଛି ତାହା ଏଠାରେ ଗୋଟେ ଏରୋ ମାର୍କ ଆକାରରେ ଆସିଯିବ, ଯେଉଁଭଳି ତୁମେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖିପାରୁଛ। ଏବେ ପୁନର୍ବାର ତୁମର ଡାଟାକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର, ତାପରେ ଟୁଲ୍ସ ମେନୁକୁ ଯାଅ। ଏବେ ପୁନର୍ବାର ଡିଟେକ୍ଟିଭ୍ ଅପ୍ସନ୍କୁ ଯାଅ। ଏଇଠାରେ ରିମୁଭ୍ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟସ୍କୁ କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଏଇଠାରେ ଏରୋଟି ହଟିଯାଇଛି। ପୁନର୍ବାର ଏହାକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର, ତାପରେ ଟୁଲ୍ସ ମେନୁକୁ ଯାଅ, ତାପରେ ଡିଟେକ୍ଟିଭ୍କୁ ଯାଅ, ଟ୍ରେସ୍ ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ ଏହାକୁ କ୍ଲିକ୍ କଲେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଯେଉଁଠାରେ ଫର୍ମୁଲା ଆପ୍ଲାଏ ହୋଇଛି ତାହା ହାଇଲାଇଟ୍ ହୋଇଯିବ। ସେହିଭଳି ପୁନର୍ବାର ତୁମେ ଟୁଲ୍ସ ମେନୁକୁ ଯାଅ, ଡିଟେକ୍ଟିଭ୍ ଅପ୍ସନ୍କୁ ଯାଅ। ଏଇଠାରେ ତୁମେ ଟ୍ରେସ୍ ଏରର୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ସେହିଭଳି ପୁନର୍ବାର ଟୁଲ୍ସ ମେନୁକୁ ଯାଅ, ଡିଟେକ୍ଟିଭ୍ ଅପ୍ସନ୍କୁ ଯାଅ। ଏଠାରେ ଅପ୍ସନ୍ ରହିଛି ମାର୍କ ଇନଭାଲିଡ୍ ଡାଟା, ଏହାକୁ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଯେଉଁଠାରେ ଇନଭାଲିଡ୍ ଡାଟା ଆସିଛି ତାହା ଆସିଯିବ। ସେହିଭଳି ପୁନର୍ବାର ଟୁଲ୍ସ ମେନୁକୁ ଯାଅ, ଡିଟେକ୍ଟିଭ୍କୁ ଯାଅ ଏବଂ ଏଇଠାରେ ଫିଲ୍ ମୋଡ଼୍କୁ କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ତୁମର କର୍ସର୍ ବର୍ତ୍ତମାନ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହୋଇଯିବ। ଡ୍ରଇଂରେ ଫିଲ୍ କଲାବେଳେ ଯେଉଁଭଳି କର୍ସର୍ ଆସେ ସେଭଳି ଆସିବ। ଏବେ ପୁନର୍ବାର ଟୁଲ୍ସ ମେନୁକୁ ଯାଅ, ଡିଟେକ୍ଟିଭ୍ ଅପ୍ସନ୍କୁ ଯାଅ। ଏବେ ଏଠାରେ ରିଫ୍ରେଶ୍ ଟ୍ରେସ୍କୁ କ୍ଲିକ୍ କର, ଏହାକୁ ତୁମେ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ସେଭଳି ପୁନର୍ବାର ଟୁଲ୍ସ ମେନୁକୁ ଯାଇ ଡିଟେକ୍ଟିଭ୍ ଅପ୍ସନ୍କୁ ଯାଅ ଏବଂ ଏଠାରେ ରିମୁଭ୍ ଅଲ୍ ଟ୍ରେସ୍କୁ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ଏଠାରୁ
आसतिबा एरो हटि जिवो जों बल तुमे देखि पारुछो एबे पुनरबार टूल्स मेन को जाओ डिटेक्टिव ऑप्शन को जाओ एबे इठारे फिल मोड को क्लिक करो एहा द्वारा तुमे देखि पारिबो तुमर कर्सर पूर्व भली होई जिवो एई भली बारे तुमे डिटेक्टिव ऑप्शन रो विभिन्न ऑप्शन गुडी को व्यवहार करि पारिबो कोन तुमे कहि पारिबो आमे गोल सिक ऑप्शन रो व्यवहार काहे की करि थाउ गोल सिक ऑप्शन रो व्यवहार करी तुमे तुमर सेल रे तुमे चाहुतिबा वैल्यू को पाई पारिबो एवं वैल्यू को बदलाई पारिबो मध्य ध्यान देबो कि एही ऑप्शन केवल फॉर्मूला रे ही काम करिबो जेमिति कि उदाहरण स्वरूप तुमे मानिनियो कि तुम पाखरे तीनोटी सब्जेक्ट अछि 50 70 एवं 75 जहार टोटल 195 अटे एवं तुमे चाहुछो कि एहार टोटल मार्क को 200 करिबा पई तेबे तुमे गोल सिक फॉर्मूला रो व्यवहार करिबो जहा कि गोटिए सब्जेक्ट मार्क को बदलाई देबो जहा द्वारा टोटल 200 करि देबो एहा करिबा पई तुमको वैल्यू सेल एवं टारगेट वैल्यू को निज तरफरु सिलेक्ट करिबा पई हेबो आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं गोल सिक ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करा जाय देखिबा वर्तमान गोल सिक ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुमे वीडियो रे देखाइथे बळी शीट 2 को क्लिक करो अर्थात शीट 2 को जाओ तुमे देखि परिबो शीट 2 रे किछि डाटा रही छी एबे इठारे एक्स्ट्रा डाटा गुडी को हटाई दियो तुमे देखि परिबो इठारे टीम रही छी एवं इठारे तार किछि डाटा रही छी टीम ए बी सी रही छी जेउथरे प्रथम द्वितीय एवं तृतीय राउंड रो किछि स्कोर अछि एवं एहार टोटल इठारे बाहर करा जाय छी जेउठारे टोटल वैल्यू एहार रही छी एवं सी टीम रो थर्ड राउंड रे किछि डाटा नाही एवं एठारे एहा मध्य रहिछि डाटा कि टोटल स्कोर 660 हेबा आवश्यक जेउठारे वर्तमान टोटल स्कोर अछि 597 तेनु एठारे सी टीम रो थर्ड राउंड रो स्कोर आमे बाहर करिबा एहा गोल सिक फार्मूला अनुसार बाहरिबो एथि पई प्रथमे तुमरा कर्सर को टूल्स मेन को नै क्लिक करो तापरै गोल सिक ऑप्शन ऊपर गटे थरो क्लिक करो तुमा अगरे गटे बॉक्स आसीबो तुमे देखि परिबो एटा रे फार्मूला सेल सिलेक्ट होई छि जाकि जेउथरे फार्मूला अप्लाई करा जाय छि एवं एठारे तुमे टारगेट स्कोर एठा टारगेट वैल्यू रे टारगेट स्कोर को याकु सिलेक्ट करो जाकि 660 अटे किंबा इठे तुमे एंटर करि परिबो तापर वेरिएबल सेल जेउथरे डाटा किछि नाही ताकु सिलेक्ट करो इठारे F5 सेल को तापर इठारे ओके ऊपर क्लिक करो तुम अगर उठे बॉक्स आसीबो जाके इठे तुम्हें देखा होची कि रिजल्ट 63 अटे ए सेल पई एबे यस ऊपर क्लिक करो तुम देखि पारिबो एठारे 63 आसी जाई छी एवं टोटल स्कोर टारगेट स्कोर सहित समान होई जाई छी एही परि भाबरे तुमे गोल सिक फार्मूला को व्यवहार करि परिबो कौन तुमे कहि परिबो सॉल्वर ऑप्शन रो व्यवहार काहे की करा जाय सॉल्वर ऑप्शन रो व्यवहार करी तुमे रेंज वैल्यू को टारगेट वैल्यू सह बदलाई परिबो एवं एठारे तुमे गटियरु अधिक सेल रेंज देई परिबो आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं सॉल्वर ऑप्शन किपरि व्यवहार होई थाय ता देखिबा
वर्तमान सॉल्वर ऑप्शन रो व्यवहार करबा पई प्रथमे शीट 3 को जाओ तुमे देखि परिबो एठार किछि डाटा रही छि जों थरे तुमे देखि परिबो टोटल डाटा एठारे 49 रही छि आमे एठारे गोटेर अधिक सेल को परिवर्तन करी टोटल वैल्यू को टारगेट वैल्यू से तो समान करिबा एथि पई एठारे तुमे देखि परिबो एही तीनोटी वैल्यू मिसि करी टोटल वैल्यू होई छि 49 एबे गोटे टारगेट वैल्यू सेट करो तनु ठारे एफ कॉलम को इठारे तुमे टाइप करो टारगेट वैल्यू एवं गोटे वैल्यू दियो जाके 100 एबे आमे टारगेट वैल्यू सहित टोटल वैल्यू को समान करिबा एथि पई तुम्हें तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को टूल्स मेनू को लेकर जाओ एवं गोटे थर क्लिक करो तापर सॉल्वर ऑप्शन को क्लिक करो एबे इधर तुम्हें देखि परिबो टारगेट सेल पूर्व सिलेक्ट होई अछि जाकि टोटल वैल्यू अटे इधर तुम्हें देखि परिबो तीनोटी ऑप्शन रही छि मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू ऑफ प्रथमे मैक्सिमम को सिलेक्ट करो तापर इधर केउ सेल को चेंज करिया पई चाहौ छ ता को सिलेक्ट करो तापर सॉल्व ऑप्शन ऊपर क्लिक करो तुम्हें देखि परबे एठा बॉक्स आसीबो जोंथरे रिजल्ट आसु छि 34 अर्थात सेई सेल ले 34 आसीले टोटल स्कोर टोटल वैल्यू टारगेट वैल्यू से त समान हेबो एबे याकु रिस्टोर करो तापर एटी मिनिमम ऊपर क्लिक करो तापर एठारे चेंजिंग सेल को सिलेक्ट करो तापर इठारे सॉल्व ऑप्शन ऊपर गोटे थरो क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो इठार गोटे बॉक्स आसुचि जाकि तुम देखे देबो कि इठारे 34 हेबो एबे रजिस्टर करो एबे तुम्हें इठारे टारगेट वैल्यू 100 करिबा पई इठारे गोटे रो अधिक सेल को परिवर्तन करिबा में एथि पई तुम्हें इठारे वैल्यू ऑफ ऊपर क्लिक करो एवं एठारे बॉक्स रे तुम्हें इठारे टारगेट वैल्यू इठारे टाइप करो एवं चेंजिंग सेल इठारे तुम्हें दुईटी सेल को सिलेक्ट करो एठारे ए सेल टी को सिलेक्ट करो तापर तुम्हें देखि परबे बॉक्स आसुचि एबे कीप रिजल्ट ऊपर क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो सेही सेल रो वैल्यू चेंज होई जाय छि जा द्वारा टोटल वैल्यू टारगेट वैल्यू से तो समान होई जाय छि एबे एठारे टारगेट वैल्यू 200 रखो तापर आमे वर्तमान दुईटी सेल को परिवर्तन करिबा एथि पई टोटल वैल्यू को सिलेक्ट करो टूल्स मेनू को जाओ तापर सॉल्वर ऑप्शन को क्लिक करो वर्तमान एठारे टोटल वैल्यू जाकि टारगेट वैल्यू वर्तमान दिया जाय छि 200 एठारे टाइप करो तापर एठारे चेंजिंग सेल को सिलेक्ट करो वर्तमान एठारे दुईटी सेल को सिलेक्ट करो तापर एठारे सॉल्व ऑप्शन ऊपर क्लिक करो एवं एठारे कीप रिजल्ट ऊपर क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो एठारे वैल्यू आसी जाय छि दुईटी सेल पई एवं टोटल वैल्यू टारगेट वैल्यू से तो समान होई जाय छि एई परि भाव रे तुमे सॉल्वर ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो आमे सिनेरियो ऑप्शन रो व्यवहार कोन पई करू तुमे गोटिए रो किंबा कॉलम रे किछि वैल्यू टाइप करबा परे सेथिरे आ गोटिए वैल्यू देबा पई हेले तुमे सिनेरियो ऑप्शन रो व्यवहार करिबो तापरे तुम्हें जदि चाहिबो कि प्रथम वैल्यू कौन थिला एवं वर्तमान रो वैल्यू कौन अछि तुमको सिनेरियो ऑप्शन रो व्यवहार करबा को हेबो तुम्हें एहाकू गोटिए नाम द्वारा रखि परिबो एवं एहा पई नेविगेटर मध्य व्यवहार करि परिबो आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा
ଏବଂ ସିନାରିଓର ବ୍ୟବହାର କିପରି ହୋଇଥାଏ ତାହା ଦେଖିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ସିନାରିଓ ଅପ୍ସନର ବ୍ୟବହାର କରିବା। ଏଥିପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ସିଟ୍ ଟୁ କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ସେଥିରୁ କିଛି ଡାଟା କୁ କପି କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ଏହାକୁ ପ୍ରଥମେ ସିଲେକ୍ଟ କର। ଯେଭଳି ଟିମ୍ ଏ ବି ସି ଏଟାକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର, ତାପରେ କପି କର, କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ସି ବଟନ୍ କୁ ଦବାଇ, ତାପରେ ସିଟ୍ ଥ୍ରୀ କୁ ଆସ ଏବଂ ଏଠାରେ ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କର। ତାପରେ ଏଠାରେ ଏହାକୁ ପେଷ୍ଟ ଅପ୍ସନ୍ କୁ କ୍ଲିକ୍ କର, ଯାହାଦ୍ୱାରା ଏଠାରେ ପେଷ୍ଟ ହୋଇଯିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇଠାରେ ଆମେ ସିନାରିଓ ଅପ୍ସନ୍ କୁ ବ୍ୟବହାର କରିବା। ଏଥିପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ଏହାକୁ ପୁନର୍ବାର ସିଲେକ୍ଟ କର, ତାପରେ ତୁମର କର୍ସର କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟରକୁ ଟୁଲ୍ସ ମେନୁକୁ ନେଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତାପରେ ଏଠାରେ ସିନାରିଓ ଅପ୍ସନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଏଠାରେ ଗୋଟେ ବକ୍ସ ଆସିଛି, ଏଠାରେ ନେମ୍ ଅଫ୍ ସିନାରିଓ ଜାଗାରେ ତୁମେ ଏଠି ତୁମର ନାମ ଦେଇପାରିବ, ଯେଉଁ ନାମରେ ସିନାରିଓ ରଖିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ। ଏବେ ଏଠାରେ ସି ଏସ୍ କୁ ଟାଇପ୍ କର ଏବଂ ପ୍ରିଭେଣ୍ଟ ଚେଞ୍ଜେସ୍ ଅପ୍ସନ୍ ରହିଛି, ଏବେ ଗୋଟେ ଥର ଓକେ ବଟନ୍କୁ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏଠାରେ ଦେଖିପାରିବ ତୁମେ ଏଠାରେ ଏହା ବର୍ଡ଼ର ଆସିଯାଇଛି ଏବଂ ଏଠାରେ ଗୋଟେ ଡ୍ରପ୍ ଡାଉନ୍ ଆଇକନ୍ ଅଛି, ଯଦି ତୁମେ ଏହା ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରୁଛ ତେବେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଏଠାରେ ଟାଇଟେଲ୍, ତୁମେ ଯେଉଁ ନାମ ଦେଇଥିଲ ସି ଏସ୍, ତାହା ଏଠାରେ ଆସିଯାଇଛି। ସେହିପରି ପୁନର୍ବାର ଏହାକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର, ତାପରେ ଟୁଲ୍ସ ମେନୁକୁ ଯାଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାପରେ ପୁନର୍ବାର ସିନାରିଓ ଅପ୍ସନ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଠାରେ ତୁମେ ଆଉ ଗୋଟିଏ ନାମ ଦିଅ, ଯେଉଁଭଳି ଏଠାରେ ଟାଇପ୍ କରାଯାଇଛି ସେ ସି ଏସ୍ ୱାନ୍। ଏବେ ଏଠାରେ ଓକେ ବଟନ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଏଇଠାରେ ଯଦି ତୁମେ କୌଣସି ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁକୁ ହଟାଇ ଆଉ ଗୋଟେ କିଛି ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ଦେଉଛ, ଯେଉଁଭଳି ଏଠାରେ 6884 ଏଭଳି 6884 ଚାରୋଟି ସେଲ୍ରେ ରଖାଯାଇଛି। ଏବେ ଯଦି ତୁମେ ଏଠାରେ ଡ୍ରପ୍ ଡାଉନ୍ ଆଇକନ୍କୁ କ୍ଲିକ୍ କରୁଛ ଏବଂ ସିଏସ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କରୁଛ, ତେବେ ସିଏସ୍ରେ ଥିବା ଡାଟା ଗୁଡ଼ିକ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଏବଂ ଯଦି ଏଠି ସିଏସ୍ ୱାନ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କରୁଛ ତେବେ ତୁମେ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିଥିବା ଡାଟା ଗୁଡ଼ିକ ଏଠାରେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ। ଏଭଳି ଭାବରେ ତୁମେ ସିନାରିଓ ଅପ୍ସନ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ସେୟାର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରିଥାଉ? ସେୟାର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡ୍ସିଟ୍ର ଡାଟାକୁ ଅଲଗା ସିଷ୍ଟମ୍ ସହ ସେୟାର କରିପାରିବ, କିନ୍ତୁ ଏଥିପାଇଁ ତୁମର ସିଷ୍ଟମ୍ ସର୍ଭର ସହିତ ସଂଯୋଗ ହୋଇଥିବା ଦରକାର। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖିବା ଏବଂ ଏହି ଅପ୍ସନ୍ କିପରି ବ୍ୟବହାର ହୋଇଥାଏ ତାହା ଦେଖିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ସେୟାର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବା। ଏଥିପାଇଁ ତୁମର କର୍ସର କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟରକୁ ଟୁଲ୍ସ ମେନୁକୁ ନେଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର, ତାପରେ ସେୟାର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଅପ୍ସନ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମ ଆଗରେ ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଓପନ୍ ହେବ, ଏଠାରେ ସେୟାର ଦିସ୍ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ୱିଥ୍ ଅଦର ୟୁଜର୍ ଏଠାରେ କ୍ଲିକ୍ କର, ଏହାଦ୍ୱାରା ଏଠାରେ ଟିକ୍ ମାର୍କ ଆସିଯିବ। ତାପରେ ଏଠାରେ ଓକେ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମ ଆଗରେ ଆଉ ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଆସିବ, ଏଠାରେ ୟେସ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମର ଏହି ଫାଇଲ୍ଟି ସେୟାର ହୋଇଯିବ, ଅର୍ଥାତ୍ ଯଦି ଅନ୍ୟ କେହି ତୁମ କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ ବ୍ୟବହାର ହେଉଥିବା ସର୍ଭର ସହିତ କନେକ୍ଟ ହୋଇ ରହିଥିବେ ତେବେ ସେ ଏହି ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟକୁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବେ। ଯଦି ଏହାକୁ ତୁମେ ହଟାଇବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ ତେବେ ପୁନର୍ବାର ଟୁଲ୍ସ ମେନୁକୁ ଯାଇ କ୍ଲିକ୍ କର, ତାପରେ ସେୟାର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଅପ୍ସନ୍କୁ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇଠାରେ ଟିକ୍ ମାର୍କ କରିଥିବା ଅପ୍ସନ୍ଟିକୁ ହଟାଇ ଏହାକୁ ଅନ୍ସିଲେକ୍ଟ କର, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ତାପରେ ଓକେ ବଟନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମ ଆଗରେ ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଆସିବ, ଏବେ ଏଠାରେ ୟେସ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର।
वर्तमान यह अनसिलेक्ट होइजिबो एवं तुम्हारा फाइल अन्य कहीं यूजर व्यवहार करि परिबे नहीं से तुम्हारा कंप्यूटर सर्वर सहित कनेक्ट होइथिले मध्य। परवर्ती ऑप्शन प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट अटे। प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट साहाज्य रे तुम्हें तुम्हारा स्प्रेडशीट डॉक्यूमेंट रे पासवर्ड लगाई पारिबो जहाँ द्वारा तुम्हारा सीट सुरक्षित रही पारिबो एवं एहाको व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारा संपूर्ण डॉक्यूमेंट रे किंबा तुम्हारा सीट रे पासवर्ड लगाई पारिबो। प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट किपरि व्यवहार होइथाय ताहा जानिबा पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान प्रोटेक्ट ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हारा सीट किंबा डॉक्यूमेंट को पासवर्ड दे प्रोटेक्ट करबा पई प्रथमे टूल्स मेनू को जाई क्लिक करो। तापरे प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट ऑप्शन पाखो को तुम्हारा कर्सर आनो एबे सीट ऊपर क्लिक करो तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे तुमको पासवर्ड एंटर करिया पई ऑप्शन आसीबो एठारे तुम्हें पासवर्ड एंटर करो एवं ताहाकु कन्फर्म जगार मध्ये समान ताहाकु एंटर करो यहाँ पर ओके बटन को क्लिक करो। वर्तमान तुम्हारा ये सीट टी प्रोटेक्ट अवस्था रे अछि अर्थात केही भी तुम्हारा सीट रे कौनसी परिवर्तन करिबे नाही। जदि रे तुम्हें किसी एंटर करिया पई चाहिबो तेबे तुमको एरर आसीबो कि यह प्रोटेक्ट होई अछि से बोले तुम्हें जदि किसी डिलीट करिया पई चाहिबो तेबे मध्य एरर आसीबो एवं जदि याकु पुनर्बार तुम्हें अनप्रोटेक्ट करिया पई चाहिबो तेबे टूल्स मेनू को जाओ तापरे प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट पाख को जाओ एबे इठारे सीट ऑप्शन को क्लिक करो तुम आगरे गोटे बॉक्स आसीबो जेउथिरे तुमको पासवर्ड देवा पई ऑप्शन आसीबो जेउ पासवर्ड तुम्हें देइथिलो ता को इठारे एंटर करो तापरे ओके बटन को प्रेस करो या द्वारा तुम्हारा सीट वर्तमान अनप्रोटेक्ट होइजिबो एवं एथिरे तुम्हें किछि भी एडिट करि परिबो किछि भी टाइप करि परिबो एवं डिलीट मध्ये करि परिबो। एही परि भाबरे तुम्हें प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो। कौन तुम्हें कहि परिबो आमे मर्ज डॉक्यूमेंट ऑप्शन रो व्यवहार काहे कि करि थाउ। मर्ज डॉक्यूमेंट ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारा वर्तमान रो स्प्रेडशीट डाटा को आउ गोटे डाटा सह मर्ज करि परिबो। एही वीडियो को देखो एवं मर्ज डॉक्यूमेंट ऑप्शन किपरि व्यवहार होइथाय ताहा देखो। वर्तमान मर्ज डॉक्यूमेंट ऑप्शन को व्यवहार करिबा एथि पई तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को टूल्स मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो एहा परे एठारे मर्ज डॉक्यूमेंट ऑप्शन ऊपर क्लिक करो तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउठारे तुम्हें चाहूथिबा फाइल टी को एठारो बाछी पारिबो तापरे ओपन ऊपर क्लिक करो एबे एठारे आउ गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे विभिन्न ऑप्शन रहितबार तुम्हें देखि पारिबो एवं तुम्हें ताकु सिलेक्ट करि पारिबो एवं फिल्टर ऑप्शन को जाई तुम्हें एठारे डेट ऑथर रेंज किंबा कमेंट को सिलेक्ट करि पारिबो एवं एठारे क्लिक करी तुम्हें एठारे एक्सेप्ट किंबा रिजेक्ट करि पारिबो तुम्हें चाहूथिबा डाटा को सही फाइल सहित अटैच करि पारिबो मर्ज करि पारिबो एवं तुम्हें एठारे कमेंट दे पारिबो मध्य एठारे टाइप करि पारिबो किछि कमेंट मध्य जे बले ए बी सी टाइप कराइ छि एबे याकु एठारे क्लोज करि दियो। एही परि भाबरे तुम्हें मर्ज डॉक्यूमेंट ऑप्शन को व्यवहार करि पारिबो। वर्तमान तुम्हें आगरु सिखिथिबा गैलरी एवं एवं मीडिया प्लेयर ऑप्शन रो व्यवहार करो एवं जाओ एही ऑप्शन गुड़ी को केमिति व्यवहार करिबो देखाओ। जदि तुमको किछि असुविधा होउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं सेथिरु सिखो। वर्तमान गैलरी एवं मीडिया प्लेयर ऑप्शन रो व्यवहार करिबा एथि पई
प्रथमे तुम्हारो कर्सर किंबा पॉइंटर को टूल्स मेनू को नहीं क्लिक करो। तापरे गैलरी ऑप्शन को तुम्हारो कर्सर नहीं गोटे थर क्लिक करो। तुम्हें देखी पारिबो इधर गैलरी ऑप्शन ओपन हो जाइछि। विभिन्न प्रकार थीम इधर तुम्हें देखी पारिबो एवं तापरे क्लिक करी तापाई थिबा चित्र गुड़ी को तुम्हें देखी पारिबो जो भाई वीडियो देखा जाइछि। एवं तुम्हें चाहूथिबा जे कोनसी गोटे चित्र को तुम्हें इधर बाछी पारिबो तुम्हारो फाइल ले इंसर्ट करिया पई। एबे इधर गोटे फाइल को सिलेक्ट करो तापरे राइट क्लिक करो तापरे इंसर्ट ऑप्शन को जाओ एवं कॉपी ऊपर क्लिक करो। एबे इठारे गैलरी को इठारु हाइड करो तुम्हें देखि परिबो सही चित्र इठारे तुम्हारे इंसर्ट होई जाइछि एवं तुम्हें ताकु बड़ करि परिबो किमा छोटा मध्यम करि परिबो। सेई भली मीडिया प्लेयर ऑप्शन रो व्यवहार पई तुम्हारा कर्सर को टूल्स मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो। तापरे मीडिया प्लेयर ऑप्शन को तुम्हारा कर्सर नहीं क्लिक करो। एठारे बामो पाखरे गोटे ऑप्शन रही छि एई बॉक्स रे फाइल ओपन करिवा पई या पर क्लिक करो एवं तुम्हारा मीडिया प्लेयर मीडिया फाइल जेउठा रही छि वीडियो किंबा ऑडियो ताको एठारु तुम्हें ओपन करि परिबो ताको सिलेक्ट करो एवं एठारु ओपन ऊपर क्लिक करी ओपन करि परिबो। एबे याको क्लोज करो जेहेतु हमर आवश्यक नहीं। एही परि भाबरे तुम्हें गैलरी एवं मीडिया प्लेयर ऑप्शन को व्यवहार करी परिबो। वर्तमान तुम्हें समस्ते किछि नुवा फार्मूला विषय रे सिखिबो जेमिति कि टेक्स्ट लेफ्ट राइट मिड फाइंड सर्च सब्स्टिट्यूट लेंथ एवं ट्रिम विषय रे सिखिबो। आसो वर्तमान लेफ्ट फार्मूला विषय रे सिखिबा। लेफ्ट फार्मूला सहाय्य रे तुम्हें केतोटी कैरेक्टर को बाम पाखरे देखिवा किंबा देखाइवा पई चाहुछो ताहा सिलेक्ट करि परिबो। लेफ्ट फार्मूला पई सिंटैक्स हेउछि इज इक्वल टू लेफ्ट ब्रैकेट आरंभ डबल इनवर्टेड कमा मध्य रे टेक्स्ट टाइप करिवो तापर सेमी कॉलन तापर डबल इनवर्टेड कमा मध्य रे नंबर टाइप करिवो तापर ब्रैकेट क्लोज। लेफ्ट फार्मूला रो व्यवहार देखिबा पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान आमे लेफ्ट फार्मूला रो व्यवहार करिबा एथि पई तुम्हें सीट वन को जाओ जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि। एबे इठारे तुम्हें देखि पारिबो इठारे ईमेल आईडी रहिछि। आमे एही ईमेल आईडी रु लेफ्ट फार्मूला को व्यवहार करी आमे चाहुतिबा लेटर किंबा वर्ड को बाहर खोजि पारिबा। एथि पई तुम्हें इठारे टाइप करो प्रथमे फर्स्ट नेम अर्थात एही ईमेल आईडी रु आमे फर्स्ट नेम को बाहर करिबा। एथि पई फार्मूला पई प्रथमे समान चिन्ह दियो तापर टाइप करो लेफ्ट तापर ब्रैकेट को आरंभ करो तापर एठे टेक्स्ट को सिलेक्ट करो अर्थात जेतो हमें ईमेल आईडी रु बाहर करिया पई चाहुचु तनो याको सिलेक्ट करो सेमी कॉलन दियो तापर नंबर टाइप करो। बामो पाखर तुम्हें केतोटी नंबर चाहुछो जेतु पंकज छोटी अक्षर तेणु एठारे छो टाइप करो तापर ब्रैकेट को क्लोज करो एवं एंटर बटन को दबाओ। या द्वारा तुम्हें देखी पारिबो एठारे पंकज नामटी आसी जाइछि एवं तुम्हें एहा को जदी तळ को टाणुछो तबे अन्य ईमेल आईडी रु नाम गुड़ी को बाहरी बनाही कारण आम एठारे नंबर एंटर करिछु छोटी नंबर तेणु एथि पई तुम्हें अन्य माध्यम व्यवहार करि परिबो जेउथि आमे फाइंड फार्मूला को व्यवहार करिबा। एथि पई प्रथम एठारे तुम्हें टाइप करो एठारे लेफ्ट टाइप करो लेफ्ट फार्मूला को व्यवहार करिबा
एवं फॉर्मूला पाई प्रथम एठार समान चिन्ह दियो तापर टाइप करो लेफ्ट ब्रैकेट आरंभ करो एवं टेक्स्ट हिसाब रे एठारे ईमेल आईडी को टाइप करो ईमेल आईडी को सिलेक्ट करो तापर सेमी कॉलन दियो तापर इठारे फाइंड फॉर्मूला को व्यवहार करिया पई इठारे फाइंड टाइप करो तापर ब्रैकेट को आरंभ करो इठारे फाइंड टेक्स्ट हिसाब रे ईमेल आईडी को सिलेक्ट करो एति पई इठारे फाइंड टेक्स्ट पई इठारे डबल इनवर्टेड कॉमा मध्य रे तुमे जत्ते पर्यंत ईमेल आईडी रु चाहौछ ताको इठारे एंटर करो जों बोले डॉट एठी एंटर कराय छी डबल इनवर्टेड कॉमा मध्य रे डॉट एंटर करो तापर सेमी कॉलन दियो तापर टेक्स्ट हिसाब रे ईमेल आईडी को सिलेक्ट करो तापर माइनस 1 दियो कारण हमें डॉट को इंक्लूड करिया पई चाहुना एबे ब्रैकेट क्लोज करो तापर गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम देखि परबे इठी प्रथम नाम टी आसी जे पंकज एवं जदि इठार तुम्हें अन्य ईमेल आईडी रो वैल्यू बाहर करिया पई चाहुछ लेफ्ट फार्मूला द्वारा तेणु इठारे डबल क्लिक करो किंबा को इठारे तुम्हारे कर्सर को रखी बाम बटन को दबाई रखी तल को टाण या द्वारा अन्य सेल गुड़ी करें इठार वैल्यू आसी जीव तुम्हें देखी पार जो ईमेल आईडी डॉट पर्यंत जी अक्षर अच्छी ताठार आसी जाइए जो भाई तुम वीडियो रे देखी पार से परी तुम्हें चाहिए इठारे डॉट परिवर्ते इठारे अन्य किसी तुम्हें सिंबल दे पार जिते पर्यंत तुम्हें चाहूछ एवं इठारे पुनर्बार लेफ्ट फॉर्मूला को व्यवहार करिया पाई फाइंड फॉर्मूला सहित इठारे तुम्हें समान चिन्ह दियो तापर लेफ्ट टाइप करो तापर ब्रैकेट को आरंभ करो इठारे टेक्स्ट को सिलेक्ट करो जाकि ईमेल आईडी अटे तापर सेमी कॉलन दियो फाइंड फॉर्मूला पाई इठारे फाइंड टाइप करो तापर ब्रैकेट दियो इठारे फाइंड टेक्स्ट हिसाब रे इठारे डबल इनवर्टेड कॉमा मध्य रे एट द रेट एंटर करो इठारे एट द रेट एंटर करो डबल इनवर्टेड कॉमा मध्य रे कारण आमे ईमेल आईडी एट द रेट जत्ते पर्यंत अछि सही पर्यंत आमे शब्द गुड़ी को बाहर करिबा तापर सेमी कॉलन दियो एवं टेक्स्ट हिसाब रे ईमेल आईडी को सिलेक्ट करो तापर ब्रैकेट दियो तापर माइनस 1 टाइप करो कारण एट द रेट को आमे गणिबा नाही तापर ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि पारिबो ईमेल आईडी जेते पर्यंत एट द रेट रही से पर्यंत शब्द आसी जाइए एठारे से भाई अन्य ईमेल आईडी गुड़ करे से भाई अन्य ईमेल आईडी गुड़ करे डाटा बाहर करिया पई एठार तुम्हार कर्सर को रखी तल को टाण जहाद्वारा अन्य ईमेल आईडी गुड़ करे लेफ्ट फॉर्मूला व्यवहार हो एठारे वैल्यू आसी जीवो एहिपरि भावे तुम्हें लेफ्ट फॉर्मूला को व्यवहार कर पार आस वर्तमान राइट फॉर्मूला व्यवहार विषय शिखिबा राइट फॉर्मूला व्यवहार द्वारा तुम्हें कौन सी टेक्स्ट डाहाण पाखरे केतोटी कैरेक्टर देखा चाहूछ किंबा देखापी चाहूछ ता सिलेक्ट कर राइट फॉर्मूला सिंटेक्स इज इक्वल टू राइट ब्रैकेट आरंभ डबल इनवर्टेड कमा भितर टेक्स्ट सेमिकलन डबल इनवर्टेड कमा मध्य नंबर ब्रैकेट क्लोज आस वर्तमान यही वीडियो को देखा एवं राइट फॉर्मूला किपर व्यवहार होता है ता देखा
वर्तमान आमे राइट फॉर्मूला को व्यवहार करिबा एवं कौनसी ईमेल आईडी किंबा कौनसी शब्द रु डाहाण पाखरु आमे जेतरे शब्द चाहूचे किंबा अक्षर चाहूचे ताको आमे बाहर करिबा एति पई एठारे वीडियो देखाइते बळी एठारे टाइप करो लास्ट नेम तापर एठारे फॉर्मूला व्यवहार करिबा आमे फॉर्मूला पई एठारे प्रथमे तुमे समान चिन्ह दियो तापर टाइप करो राइट तापर ब्रैकेट को आरंभ करो एठारे टेक्स्ट हिसाब रे ईमेल आईडी को सिलेक्ट करो कारण ईमेल आईडी रे बाहर करिया पय जाऊ छु तापर सेमी कोलन दियो तापर तुमे ईमेल आईडी रु डाहाण पाखरु केतेडी शब्द चाहू छ ताहा इठारे एंटर करो जेमळे इठाय तुमे रे गणि पारिबो सी ओ एम या तीनोटी अक्षर होची तिनोटे तीन एंटर करो ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम देखि पारिबो इठारे शेष तीनोटी अक्षर इठारे आसी जाइछि एवं जे तुम इठारे कर्सर को रखी तळ को टाणु छ तबे तुम देखि पारिबो इठारे शेष तीनोटी अक्षर सब ईमेल आईडी रो आसी जाइछि जे भले तुम वीडियो रे देखि पारु छ एवं तुम जे चाहिबो या स तुमे अन्य फॉर्मूला व्यवहार करी परिबो जों बळी एठार व्यवहार करा जाय छी प्रथमे समान चिन्ह दियो तापरे एठार टाइप करो राइट तापर ब्रैकेट आरंभ करो एठारे टेक्स्ट हिसाब रे ईमेल आईडी को सिलेक्ट करो तापर सेमी कोलन दियो तापर एठारे लेंथ फॉर्मूला पई एल ई एन टाइप करो ब्रैकेट को आरंभ करो टेक्स्ट हिसाब रे ईमेल आईडी को सिलेक्ट करो तापर ब्रैकेट को क्लोज करो तापर माइनस चिन्ह दियो एवं फाइंड फॉर्मूला पई फाइंड टाइप करो तापर ब्रैकेट को आरंभ करो एठारे फाइंड टेक्स्ट हिसाब रे तुमे जो सिंबल किंबा जो पर्यंत तुमे पाया पई चाहू छ एठारे डबल इनवर्टेड कॉमा मध्ये ताकु एठारे एंटर करो जो बले एठारे डॉट एंटर करा जाय छी तापर सेमी कोलन दियो तापर टेक्स्ट को सिलेक्ट करो तापर सेमी कोलन दियो तापर पोजीशन हिसाब रे एठारे फाइंड फॉर्मूला को पुनर्बार व्यवहार करिया पई फाइंड टाइप करो ब्रैकेट आरंभ करो डबल इनवर्टर कॉमा मध्ये एट द रेट टाइप करो तापर सेमी कोलन दियो एवं ईमेल आईडी को सिलेक्ट करो तापर ब्रैकेट को क्लोज करो तापर आउ दुई थरो ब्रैकेट को क्लोज करो तापर एंटर बटन को दबाओ तुमे देखि परिबो एठारे लास्ट नेम सी ओ एम आसी छि अर्थात शेष तीनोटी शब्द एठारे आसी छि जे भले तुमे वीडियो रे देखि परु छौ जे तुम एठे डॉट को सिलेक्ट करथिलु डॉट परे जो शब्द रही छि ता एठे आसी जाय छि अर्थात सी ओ एम जदि तुम एठे तुम्हारा कर्सर को रखी तळ को टाणु छ तबे तुम देखि परिबो एठे डॉट परे जो शब्द रही छि ता एठे आसी जाय छि एई परि भाबरे तुम राइट फॉर्मूला को व्यवहार करि परिबो आसो वर्तमान मीड फॉर्मूला विषय रे सिखिबा तुमे मीड फॉर्मूला रो व्यवहार सेते बेले करिवो जेते बेले तुमे
कौनसी टेक्स्ट रो मझीरु किछि कैरेक्टर को सिलेक्ट करबा पई चाहू छ जहा को तुम्हें देखिबा पई किंबा देखाइबा पई चाहू छ। मिड फार्मूला पई सिंटैक्स हेउची इज इक्वल टू मिड ब्रैकेट आरंभ डबल इनवर्टेड कॉमा मध्ये टेक्स्ट तापर सेमीकोलन तापर डबल इनवर्टेड कॉमा मध्ये रे स्टार्ट सेमीकोलन तापर डबल इनवर्टेड कॉमा मध्ये रे नंबर एवं ब्रैकेट क्लोज। आसो वर्तमान ए वीडियो को देखिबा एवं मिड फार्मूला किपरि व्यवहार होइथाय ताहा देखिबा। वर्तमान आमे मिड फार्मूला को व्यवहार करी कौनसी ईमेल आईडी किंबा कौनसी शब्द रो मझिरे थिबा टेक्स्ट किंबा लेटर को बाहर करी परिबा। एथिपई इठे टाइप करो मिड एवं इठे फार्मूला पई प्रथमे समान चिन्ह दियो तापर टाइप करो एम आई डी तापर ब्रैकेट को आरंभ करो इठारे टेक्स्ट हिसाब रे इठारे ईमेल आईडी को सिलेक्ट करो तापरे सेमी कोलन दियो एवं इठारे केतोटी नंबर भितरे तुम्हें लेटर चाहू छ ता इठारे टाइप करो जो तुम्हें इठारो 14 टी लेटर परठु चाहू छ तबे स्टार्ट हिसाब रे 14 टाइप करो तापर सेमी कोलन दियो तापर 4 सिलेक्ट करो एवं ब्रैकेट को क्लोज करो तापर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि परिबो प्रथम 14 टी परठारु एवं शेष 4 टी को छाडी मझिरे जो संख्या रही मझिरे जो लेटर रही छि ताहा इठारे आसी जाय छि। तुम्हें देखी पारिबो जदि एठार तुम्हें 14 को हटाई 15 टाइप करूछ एवं एंटर बटन को दबाऊ छ तबे तुम्हें देखी पारिबो एठारे प्रथम 15 टी लेटर परे एवं शेष 4 टी लेटर मझिरे जो लेटर रही छि ता एठारे आसी जाय छि। एवं जदि पुनर्बार तुम्हें फार्मूला बार को जाई एठारे 5 करूछ 4 जगह रे एवं एंटर बटन को प्रेस करू छ तबे तुम्हें देखि परिबो एठारे तार वैल्यू आसी जाय छि शेष 5 टी परे एवं पूर्वर जो संख्या रही छि से अनुसार एठारे शब्द रहु नाही तेनु एठारे केवल सही रहिला सही जीमेल रहिला। एबे जे तुम्हें अन्य सेल गुडी को पई एठारे तुम्हारो कर्सर को रखी तळ को टाणु छ तबे अन्य सेल गुडी करे वैल्यू आसी जिवो। वर्तमान यहाँ को सिलेक्ट करो एवं डिलीट करो। एबे पुनर्बार एथिरे अन्य फार्मूला व्यवहार करने पई प्रथम समान चिन्ह दियो तापर एठारे मिड टाइप करो ब्रैकेट को आरंभ करो एवं टेक्स्ट हिसाब रे ईमेल आईडी को सिलेक्ट करो तापर सेमी कोलन दियो तापर इठारे फाइंड फार्मूला पई फाइंड टाइप करो तापर ब्रैकेट को आरंभ करो एवं डबल इनवर्टेड कॉमा मध्ये रे एट द रेट सिंबल को टाइप करो तापर सेमी कोलन दियो तापर टेक्स्ट हिसाब रे ईमेल आईडी को सिलेक्ट करो जो बळे वीडियो रे देखा जाय छि तापर ब्रैकेट को क्लोज करो एवं प्लस 1 एंटर करो जो बळे वीडियो रे टाइप करा जाय छि कारण एठारे एट द रेट को आमे या सहित मिसाइबा तापर सेमी कोलन दियो एवं पुनर्बार फाइंड फार्मूला पई फाइंड टाइप करो ब्रैकेट को आरंभ करो एवं
डबल इनवर्टर कमा मध्य डॉट्स को टाइप कर तापरे सेमी कॉलन दियो एवं टेक्स्ट पाई पुनर्बार मेल आईड को सिलेक्ट कर तापरे सेमी कॉलन दियो तापरे पुनर्बार फाइंड फॉर्मूला पाई फाइंड टाइप कर तापरे एठारे ईमेल आईडी को टाइप सिलेक्ट कर प्लस वन अथर कर प्लस वन परे सेमी कॉलन दियो तापर पुनर्बार फाइंड फॉर्मूला पाई फाइंड टाइप कर तापर ब्रैकेट आरंभ कर तापर डबल इनवर्टर कमा मध्य डॉट टाइप कर तापर सेमी कॉलन दियो तापर इठारे टेक्स्ट हिसाब रे पुनर्बार ईमेल आईडी को सिलेक्ट कर तापर सेमी कॉलन दियो तापर इठारे पुनर्बार फाइंड फॉर्मूला पाई इठारे फाइंड टाइप कर तापर ब्रैकेट आरंभ कर डबल इनवर्टर कमा मध्य एट द रेट सिंबल को रख तापर सेमी कॉलन दियो तापर पुनर्बार ईमेल आईडी को सिलेक्ट कर एवं ब्रैकेट को क्लोज कर एवं आउ थे ब्रैकेट को क्लोज कर तापर माइनस टाइप कर एवं पुनर्बार फाइंड फॉर्मूला पाई फाइंड टाइप कर ब्रैकेट आरंभ कर डबल इनवर्टर कमा मध्य एट द रेट को रख तापर सेमी कॉलन दियो तापर पुनर्बार मेल आईडी को सिलेक्ट कर एवं ब्रैकेट को क्लोज कर तापर तापर माइनस वन टाइप कर एवं ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखिपर यठार एट द रेट एवं डॉट मध्य जो शब्द रही ये आसी जहाँकि जीमेल अटे तुम्हें यहाँ फॉर्मूला बार चेक कर पार जो भाई वीडियो देखिपार तुम्हें यहाँ चेक कर भावे तुम्हें कौनसी शब्दर मझीरु लेटर किंबा शब्द को बाहर करी परिबो किंबा बाछी परिबो एबे एठारे तुम्हारा कर्सर को रखी जो तल को टाणु छ तेबे तुम्हें देखि परिबो अन्य ईमेल आईडी रे थिबा मझी अक्षर गुड़िक इठारे आसी एइबोली भाबरे तुम्हें मीड फॉर्मूला को व्यवहार करी परिबो परवर्ती ऑप्शन सर्च रो अटे सर्च साहाज्य रे तुम्हें तुम्हारा टेक्स्ट रे जे कोनसी शब्द को खोजी पारिबो एवं ताहा केउठारे अछि ताहा जानी पारिबो एहा केस सेंसिटिव नुहे अर्थात तुम्हें चाहिले शब्द को बड़ किंबा छोट अक्षर रे ताहा को खोजी पारिबो सर्च फॉर्मूला पई सिंटैक्स हेउछि इज इक्वल टू सर्च ब्रैकेट आरंभ डबल इनवर्टर कमा मध्य रे फाइंड टेक्स्ट सेमी कॉलन डबल इनवर्टर कमा मध्य रे पोजीशन ब्रैकेट क्लोज सर्च फॉर्मूला किपरि व्यवहार होइथाय ताहा जानिबा पई एही वीडियो को देखो वर्तमान सर्च फॉर्मूला व्यवहार करिबा पई एठारे
समान चिन्ह दियो तापर टाइप कर सर्च ब्रैकेट आरंभ कर तापर डबल इनवर्टेड कमा मध्यरे जो टेक्स्ट तुम्हें सर्च करने चाहू ता टाइप कर तापर सेमिकलन दियो तापर इठारे ईमेल आईडी को सिलेक्ट कर तापर सेमिकलन दियो तापर पोजीशन फास्ट पोजीशन पाई एक टाइप कर ब्रैकेट क्लोज कर एंटर बटन दबाओ एटा तुम्हें देखिपर 15 आसुची अर्थात जीमेल 15 पोजीशन ले अच्छी एबे जदि एठारे तुम्हे फॉर्मूला बार को जाई एठारे जीमेल जो छोटा अक्षर अच्छी या को तुम्हें हटाई इठारे बड़ा अक्षर रे जीमेल टाइप करुछ एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाउछ तुम्हें देखि पारिबो इठारे वैल्यू सही समान आसीबो कारण सर्च फॉर्मूला केस सेंसिटिव नुहे अर्थात तुम्हें छोटा अक्षर किंबा बड़ा अक्षर टाइप करि पारिबो एवं जदि तुम इठारे फाइंड फॉर्मूला रे इठारे छोट अक्षर जगह रे तुम इठारे बड़ अक्षर टाइप करुछ तेबे तुम्हें देखि पारिबो एहा एहार वैल्यू आसीबो नाही अर्थात इठारे एरर आसीबो जे भले तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछ तेणु फाइंड फॉर्मूला केस सेंसिटिव अटे जोठारे कि सर्च फॉर्मूला केस सेंसिटिव नुहे एबारे स्मॉल लेटर जीमेल टाइप कर तापर एठारे क्लिक कर तुम्हें देखिपर ये पुनर्बार वैल्यू समान आसला यहीपर भाव में तुम्हें फाइंड फॉर्मूला एवं सर्च फॉर्मूला को व्यवहार करिपर कौन तुम्हें कहीपर सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला कहीं व्यवहार होता है सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला व्यवहार करी तुम्हें पूर्वर थिबा तुम्हार टेक्स्ट को आउ किसी नुआ टेक्स्ट द्वारा रिप्लेस करी परिबो सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला पाई सिंटेक्स हेउची इज इक्वल टू सब्स्टिट्यूट ब्रैकेट आरंभ डबल इनवर्टेड कमा मध्य टेक्स्ट सेमिकलन डबल इनवर्टेड कमा मध्य सर्च टेक्स्ट सेमिकलन डबल इनवर्टर कमा मध्य न्यू टेक्स्ट सेमिकलन ऑकुरेंस ब्रैकेट क्लोज सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला किपरि व्यवहार होता है ताहा जानिबा पई एही वीडियो को देखो वर्तमान आमे सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला को व्यवहार करी कौनसी टेक्स्ट रे भूल थिबा शब्द को आ गोटे शब्द द्वारा रिप्लेस करि परबा जों पर एठारे जी एच एम ए आई एल लेखा जाइछि याकु सठिक शब्द द्वारा रिप्लेस करबा एथि पई एटा समान चिन्ह दियो टाइप कर सब्स्टिट्यूट तापर ब्रैकेट को आरंभ कर एबे एठारे टेक्स्ट को सिलेक्ट कर जो थे परिवर्तन करिया पे चाहुछ इठारे संजू डॉट शर्मा 1@gmail.com या को सिलेक्ट कर तापर सेमिकलन दियो सर्च टेक्स्ट जो शब्द को तुम्हें परिवर्तन करिया पे चाहुछ ताको टाइप कर gmail एवं यहाँ को डबल इनवर्टर कमा मध्य रख तापर सेमिकलन दियो तापर डबल इनवर्टर कमा मध्य सठिक शब्द टाइप कर जाकि जी एम ए आई एल जीमेल तापर सेमिकलन दियो तापरे ऑकरेंस रे 1 दियो कारण गोटे थर आम परिवर्तन करिया पें चाहूँ ब्रैकेट क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ
तुम्हें देखि परिबो एठार ता परिवर्तन होई सठिक होई जाई से परी तुम्हें एहाकु पुनर्बार मध्य व्यवहार करि परिबो से परी एठारे अन्य किछि फार्मूला को एठारे अन्य किछि शब्द को परिवर्तन करिया पई सेति पई एठारे प्रथमे समान चिन्ह दियो तापरे टाइप कर सब्स्टिट्यूट ब्रैकेट आरंभ कर तापर टेक्स्ट को सिलेक्ट कर जो थे परिवर्तन करिया पई चाहौछ एठारे दीपिका यादव @gmail.com या को सिलेक्ट कर जो भाई वीडियो देखा जाइछि तापरे सेमिकोलन दियो डबल इन्वर्टर कमा मध्य रे भूल शब्द टी को लेखो जहाँ को तुम्हें परिवर्तन करिया पे चाहौछ जाके ठारे दीपिका यादव या को डबल इन्वर्टर कमा मध्य रख सेमिकोलन दियो तापरे डबल इन्वर्टर कमा मध्य रे सठिक शब्द टाइप कर जाके दीपिका डॉट यादव या को डबल इन्वर्टर कमा मध्य रख सेमिकोलन दियो अक्यूरेन्स रे एठारे वन टाइप कर कारण गोटे थर परिवर्तन करिया पे जाउछु तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ या द्वारा इठारे तुम्हें सठिक करथिबा शब्द अनुसार इठारे मेल आईडी आसी जाइछि एही परि भाबरे तुम्हें सब्स्टिट्यूट फार्मूला को व्यवहार करि परिबो कौन तुम्हें कहि परिबो ट्रिम फार्मूला काहे कि व्यवहार होई थाए जदि तुम्हारा डाटा रे टेक्स्ट रे गोटिए रु अधिक स्पेस रही थाए तेबे तुम्हें ट्रिम फार्मूला रो व्यवहार करी सही अधिक स्पेस गुड़ी को हटाई पारिबो यार व्यवहार विषय अधिक जानिबा पई एही वीडियो को देखो वर्तमान ट्रिम फार्मूला को हमें व्यवहार करी टेक्स्ट किंबा शब्द थिबा एक्स्ट्रा स्पेस को हटाई पारिबा एबे इठारे वीडियो देखाइत भली कंप्यूटर टाइप कर एवं किछि एक्स्ट्रा स्पेस दियो वर्तमान हमें देखिबा इठारे केतोटी एक्स्ट्रा स्पेस अछि एथिपाय लेंथ फार्मूला व्यवहार करिबा एथिपाय एठारे समान चिन्ह दियो तापर टाइप कर एल ई एन लेंथ फार्मूला पई ब्रैकेट आरंभ कर तापर टेक्स्ट को सिलेक्ट कर तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि परिबो एठारे वैल्यू आसिला 11 अर्थात इठारे किछि एक्स्ट्रा स्पेस अछि तीनोटी एक्स्ट्रा स्पेस अछि वर्तमान आमे ट्रिम फार्मूला को व्यवहार करिबा एथिपई समान चिन्ह दियो एठा टाइप कर ट्रिम तापर ब्रैकेट आरंभ कर टेक्स्ट को सिलेक्ट कर ब्रैकेट क्लोज कर एवं एंटर बटन को दबाओ एबे आमे देखिबा एठा ट्रिम फार्मूला व्यवहार होइतबा शब्द रे स्पेस अछि कि नाही एथिपई लेंथ फार्मूला पई एठा समान चिन्ह दियो टाइप कर एलियन ब्रैकेट आरंभ कर नुआ शब्द टी को सिलेक्ट कर ट्रिम होइतबा शब्द टी को ब्रैकेट क्लोज कर एवं एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि परिबो एठार 8 आसिला अर्थात अधिक स्पेस गुड़ी को एठारु हटी जाइछ एभली भाव में तुम्हें ट्रिम फर्मुलार व्यवहार कर पार आज क्लास यही शेष है तुम्हें समस्ते तुम्हारे फाइल को बंद कर एवं तापर तुम्हारे कंप्यूटर को सठिक भाव में बंद कर आज क्लास रे तुम्हें टूल्स मेनुर रही ऑप्शन गुड़िक विषय शिखिल जमीती कि स्पेलिंग डिटेक्टिव गोल सिक सॉल्वर सिनारियो शेयर डॉक्यूमेंट मर्ज डॉक्यूमेंट प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट एवं
सेल कंटेंट्स विषय शिखिल एवं तुम्हें किसी फर्मुला गुड़िक विषय शिखिल जेमिति कि टेक्स्ट लेफ्ट राइट मिड फाइंड सर्च सब्स्टिट्यूट लेंथ एवं ट्रिम विषय शिखिल कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती।